क्या आप अपने छोटे अपार्टमेंट या ट्रैवल के लिए एक कॉम्पैक्ट लॉन्ड्री सोल्यूशन ढूंढ रहे हैं? क्लब बॉलीवुड वॉशिंग मशीन एक बेहतरीन फोल्डेबल डिजाइन के साथ आती है। ये स्मॉल आइटम्स और बेबी क्लोथ्स के लिए एकदम परफेक्ट है। आइए इसके कमाल के फीचर्स के बारे में जानते हैं। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। फोल्डेबल डिजाइन एंड कॉम्पैक्ट डायमेंशंस। ये वॉशिंग मशीन एक शानदार फोल्डेबल डिजाइन के साथ आती है, जिससे इसका यूज करना बहुत आसान हो जाता है। इसका पीपी मटेरियल इसे बेहतरीन बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी देता है। सिर्फ 32 सेंटीमीटर की हाइट और 23 सेंटीमीटर की विड्थ के साथ ये कम स्पेस में भी आसानी से फिट हो जाती है। आप इसे अपनी डेस्क के नीचे या सूटकेस में भी रख सकते हैं। पावरफुल मोटर एंड डीप क्लीनिंग एक्शन। बेहतर परफॉर्मेंस के लिए इसमें एक पावरफुल मोटर दी गई है जो पानी का तेज बहाव बनाती है। ये मशीन बेबी क्लोथ्स, सॉक्स और अंडरगारमेंट्स की डीप क्लीनिंग के लिए डिजाइन की गई है। 9 लीटर कैपेसिटी के साथ इसका एफिशिएंट क्लीनिंग सिस्टम कपड़ों की गंदगी को पूरी तरह हटा देता है, जिससे आपको हर रोज फ्रेश और क्लीन कपड़े मिलते हैं। इजी कंट्रोल इंटरफेस एंड ट्रू पोर्टेबिलिटी। इस मशीन के फ्रंट पैनल पर इजी टू यूज कंट्रोल बटन्स दिए गए हैं, जिससे आप वॉशिंग टाइम और स्पीड को आसानी से सेट कर सकते हैं। इसके साथ ही इसमें एक मजबूत हैंडल भी मौजूद है जो इसे मूव करने में बहुत हेल्प करता है। इसकी पोर्टेबिलिटी इसे आपकी डेली लाइफ में एक बहुत ही यूजफुल गैजेट बनाती है। इजी ड्रेनेज सिस्टम एंड कन्वीनियंट स्टोरेज। गंदे पानी को बाहर निकालने के लिए इसमें एक बेहतरीन ड्रेनेज पाइप सिस्टम दिया गया है जो पानी को बिना किसी प्रॉब्लम के ड्रेन कर देता है। इसका लाइट वेट और कॉम्पैक्ट स्ट्रक्चर इसे घर के किसी भी कोने या कैबिनेट के पास स्टोर करना आसान बनाता है। ये डॉर्म्स, कैंपिंग और आरवीएस के लिए एक बहुत ही सेफ और कन्वीनियंट इक्विपमेंट है। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।